Hello, my dear students. Assalamu alaikum. My name is Rashid Ali. आपकी फिजिक्स सिंथ वर्ल्ड बाय आर ए हकरो. This is my channel name. Chapter 8, wave motion and sound. So lecture number 9, motion under the elastic restoring force and SHM by circular motion. So further, may I tell you, we consider mass spring system which consists of the mass and the spring. So mass m attached to the one end of the spring and other end is also attached to the rigid support. So simply the initially attached the mass spring is placed and free to move on the horizontal surface. So I can show you. So here is the rigid support. This is the rigid support. Conditions I also told you. This is a frictionless surface. This is a frictionless surface. So here this is a spring and this is also placed. This is also placed on. This is the mean position. This is the mean position. We can say this is mean position and this is a spring and at the normal condition. So at the normal position, this placed on the normal position. So simply now we will state this spring and this spring is to be staged. This spring is to be staged, staged position. So this is staged position. So this position is the extreme position. This is extreme position. So this is extreme position. This is mean position. This is extreme position. This is stage position in stage conditions. So we relaxed it. So here. So drawing is not put by me. So here this is relaxed condition. This is relaxed condition. So relaxed position. So here we can say यहाँ क्या है कि स्प्रिंग को हम जब एक्सट्रीम पोजीशन पर लेकर गए तो एक्सट्रीम पोजीशन पे इसकी पोटेंशियल एनर्जी क्या हो गई? पोटेंशियल एनर्जी मैक्सिमम हो गई और काइनेटिक एनर्जी क्या हो गई? काइनेटिक एनर्जी इसकी जीरो हो गई. तो जब इसके पार्टिकल्स के बीच में क्या है? सेपरेशन बढ़ गई तो पार्टिकल क्या चाहेंगे? अब ये मास क्या चाहेगा? मास चाहेगा कि ये हम जो है ना अपनी मीन पोजीशन पे रहना चाहते हैं, हमें वहीं छोड़ दो. तो हमने ज़बरदस्ती क्या किया? हमने यानी कहने का मकसद स्प्रिंग फोर्स अपोजिट फोर्स लगाया. स्प्रिंग कौन सा फोर्स लगाएगा? फोर्स जो स्प्रिंग अपोजिट फोर्स लगाएगा, अपोजिट फोर्स लगाएगा. मगर हम इस पे एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं. इस पे जब हम एक्सटर्नल फोर्स लगाते हैं तो एक्सटर्नल फोर्स क्या हो जाता है? ग्रेटर हो जाता है. किससे? स्प्रिंग फोर्स से. स्प्रिंग फोर्स से बढ़ जाता है, इसलिए हम इसको एक्सट्रीम पोजीशन पे लेकर जाते हैं. मगर इसकी डायरेक्शन हमेशा टुवर्ड्स द मीन पोजीशन है. तो हमने इसको रिलीज किया तो ये रिलैक्स जब इसको किया तो इस पोजीशन पे रुकने के बजाय ये क्या हुआ कि ये कंप्रेस हो गया. ठीक है ना? ये सरप्राइजिंग पॉइंट है कि ये कंप्रेस हो गया. ये कंप्रेस हुआ. ठीक है. ये रुकने के बजाय ये क्या हो गया? कंप्रेस्ड हो गया. ठीक है. ये रुकने के बजाय रिलैक्स पोजीशन पर रुकने के बजाय ये क्या हो गया? कंप्रेस्ड हो गया. यानी कि हम कह सकते हैं सरप्राइज्ड. मास कंटिन्यूज टू मूव, नेवर स्टॉप. व्हाई? बिकॉज ड्यू टू द इनर्शिया. सिंपली बात है, इनर्शिया के लिए. तो हम कहेंगे कि जो फाइनल पोजीशन है, फाइनल वही आएगा जहां इसकी रिलैक्स पोजीशन है. ठीक है. रिलैक्स पोजीशन और ये पोजीशन जो नजर आ रही है, ये पोजीशन. अब फाइनली ये क्या हो जाएगा? अपनी मीन पोजीशन पे वापस आ जाएगा. इक्वली पोजीशन पे वापस आ. जब सब सारा इसका सर्किल एक साइकिल कंप्लीट हो जाएगा, यानी वाइब्रेशन कंप्लीट हो जाएगा. तो कहने का मकसद अपोजिंग फोर्स इज कॉल्ड रेस्टोरिंग फोर्स, इलास्टिक रेस्टोरिंग फोर्स. हम के अपोजिंग फोर्स, द अपोजिंग फोर्स ऑफ स्प्रिंग, अपोजिंग फोर्स ऑफ, चलो लिख सकते हैं आप, अपोजिंग फोर्स ऑफ स्प्रिंग इज कॉल्ड इलास्टिक रेस्टोरिंग फोर्स. इलास्टिक रेस्टोरिंग फोर्स. अच्छा, इस सारे कंक्लूजन में हमें क्या पता चला? हमें ये पता चला कि जब एक्सट्रीम पोजीशन पे हम इसको लेकर जाते हैं, एक्सट्रीम पोजीशन पे, तो वी वेलोसिटी क्या है? इसकी डिक्रीज होगी, पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज होगा, काइनेटिक एनर्जी कम होगी.
जब हम इसको क्या करेंगे, मीन पोजीशन की तरफ आएगा, इक्विलिब्रियम पोजीशन के, तब जो वी वेलोसिटी क्या है वो इंक्रीज होगी और पोटेंशियल एनर्जी काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो जाएगा, पोटेंशियल एनर्जी कन्वर्टेड इनटू द काइनेटिक एनर्जी। सो यहाँ सिंपली इस पोजीशन पे हम लिख सकते हैं, ये मैथमेटिकली हम कैसे लिख सकते हैं, यानी कि एफ आर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल माइनस के एक्स, और एफ आर प्रोपोर्शनल खत्म तो हम लिखेंगे माइनस के एक्स, ठीक है, माइनस के एक्स। हम इसको इक्वेशन नंबर 1 कहें, मगर ये क्या है जी, इसको हम कहते हैं हुक्स लॉ। ये क्या है, हुक्स लॉ, ठीक है ना, हुक्स लॉ। इसको हम सिंपली, ये ऊपर जो है ना, ये इसको हम हुक्स लॉ कहते हैं, ठीक है। अब ये के क्या है, के को हम कहते हैं स्प्रिंग कांस्टेंट, ठीक है, स्प्रिंग कांस्टेंट, ये स्प्रिंग कांस्टेंट है। आर इसको हम कहेंगे कि फोर्स कांस्टेंट, ठीक है, इसको हम फोर्स कांस्टेंट भी कहते हैं, हम स्प्रिंग कांस्टेंट भी कहते हैं। किसको, इसको, के को हम फोर्स स्प्रिंग कांस्टेंट भी कहते हैं और फोर्स कांस्टेंट भी कहते हैं, ठीक है। अब के किसके लिए, के हम के यूज टू measure the stiffness of spring, हाँ, के यूज टू measure the stiffness of spring। तो यहाँ से मैं इधर में रिमूव करता हूँ इसको, यहाँ बताता हूँ के क्या है। तो यहाँ बता रहा हूँ कि जो के है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्टिफनेस के, ठीक है। अब के बढ़ेगा, इंक्रीज होगा, तो स्टिफनेस भी इसकी इंक्रीज होगी। जब स्टिफनेस इंक्रीज होगी तो क्या मिलेगा, हार्ड स्प्रिंग, वो क्या कहेंगे, हार्ड स्प्रिंग कहेंगे। अगर के हमारे यहाँ क्या होगा, के डिक्रीज होगा, तो इसकी स्टिफनेस क्या होगी, स्टिफनेस भी डिक्रीज होगी। तब हमारा स्प्रिंग कौन सा होगा, तब जो हमारा स्प्रिंग होगा वो होगा सॉफ्ट स्प्रिंग, उसको कहेंगे सॉफ्ट स्प्रिंग, ठीक है। तो इक्वेशन हम अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन, अकॉर्डिंग टू न्यूटन सेकंड लॉ ऑफ मोशन, सो एफ इज इक्वल टू एम ए, एफ इज इक्वल टू एफ आर इज इक्वल टू एम ए, इक्वेशन नंबर 2 है। हम क्या करेंगे, इक्वेशन नंबर 2 और इक्वेशन नंबर 1 को आपस में कंपेयर करेंगे। तो यहां तक नोट कर लेना पास में। सो यहाँ हम कंपेयर करते हैं इसको, ठीक है। अब ये बन जाएगा एम ए इज इक्वल टू माइनस के एक्स, यहाँ ए सेम जगह पे एम आकर डिवाइड करेगा ये, तो एक्स ये नेगेटिव साइन बार, ठीक। अब ये के अपॉन एम क्या है, के अपॉन एम हमारे यहाँ, इसको मैं थोड़ा के अपॉन एम हमारे यहाँ कांस्टेंट है। ये क्या है, के अपॉन एम, के अपॉन एम ये है कांस्टेंट। तो यहां लिख सकते हैं a इज इक्वल टू ये कांस्टेंट, ये x, a इज इक्वल टू माइनस प्रोपोर्शनल टू द माइनस के एक्स। सो कंक्लूजन क्या निकला, कंक्लूजन ये निकला कि जो एक्सेलरेशन है डायरेक्ट प्रोपोर्शनल डिस्प्लेसमेंट ऑलवेज डायरेक्ट टुवर्ड्स द मीन पोजीशन, यानी कि कंक्लूजन ये है कि एक्सेलरेशन is directly proportional to the displacement and always directed towards the mean position। और दूसरी जो पॉइंट है इसमें वो है कि सिंपली हम कह सकते हैं, दूसरी पॉइंट है इसमें नेट वर्क डन बाय द स्प्रिंग फोर्स, नेट वर्क डन बाय स्प्रिंग फोर्स इज 0। तीसरी पॉइंट इसमें क्या है, तीसरी पॉइंट ये है, फॉर फुल साइकिल ऑसिलेटर ट्रेवल डिस्टेंस, for full cycle oscillator travel distance यानी कि 4x नॉट, ठीक है ना। अब जब स्प्रिंग को खींचते हैं तो इस तरफ माइनस के एक्स हो जाता है, इस तरफ हमारे यहाँ क्या हो जाता है, प्लस के एक्स।
सो चैनल देखने के लिए, लेक्चर देखने के लिए थैंक यू वेरी मच। और कोई सजेशन हो तो आप लोग मुझे दे सकते हैं इस लेक्चर में या किसी और लेक्चर में। तो चैनल ज़्यादा से सब्सक्राइब करें ताकि कोशिश करूं कि अच्छा रिजल्ट दे सकूँ आप लोगों को। थैंक यू।